वेलकम टू कलीम ऑटोमोबाइल। हमारे वर्कशॉप में हुंडई की एक्सेंट कार फुल बॉडी पेंट होगी। आप देख सकते हैं हमारे पेंट बूथ हीट चेम्बर में ये कार इन साइड में फाइनल पेंट के लिए खड़ी है। तो आप लोग भी अगर जो किसी भी कार में कोई सा भी सर्विसेज, खास करके डेंट पेंट या एक्सीडेंटल वर्क या अगर जो कोई सा भी सर्विसेज लेते हैं पर्सनल, आप लोग अगर जो मेरे से सर्विसेज करवाते हैं तो मैं आप लोगों को टोटल बिलिंग पे 20% डिस्काउंट दूंगा। हमारा मल्टी ब्रांड वर्कशॉप है। आप देख सकते हैं हमारा वर्कशॉप में हर एक कंपनी की कार खड़ी है।